नमस्कार बंधुगण सत्यम ओडिशा आपको स्वागत। आज हूँ 1 जुलाई 2026 बुधवार। आसतु जाना आज दिन पाणीपागर किसी टॉप न्यूज। आज पाणीपागर रिपोर्ट अनुसार वर्षा भिजिब पूरा ओडिशा। आज 7टी जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी। वर्षा भिजिब सारा ओडिशा। बंगोपसागर बल गोटाऊँच लघुचाप। राज्य में दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु पूर्ण मात्रा सक्रिय हो उठी। आज सका राजधानी भुवनेश्वर समेत ओडिशार अनेक स्थान में प्रबल वर्षा देखा मिली। दीर्घ दिन गुड़गुड़ी और गरमरू लोक त्राही मिलुवा बेले तलिया अंचल जलबंदी समस्या सृष्टि होइछि। घड़घड़ी और प्रबल वर्षा को नहीं आज 7टी जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी कर बेले अन्य 23टी जिला को येलो वार्निंग जारी कर पाणीपाग विभाग। आगामी 4 दिन पर सतर्क सूचना जारी होइछि। गतकाली राति ही भुवनेश्वर आकाश मेघाच्छन्न रहिबा सहित प्रबल आर्द्रता अनुभूत हेउथला। आज सकाळु प्रबल वर्षा जोगु सहर विभिन्न मुख्य रास्तार पानी जमी रही। फल ऑफिस एवं स्कूल जाउथुवा पिला एवं लोक माने ट्रैफिक जाम रे सम्मुखीन हेउथिबा देखिବାକୁ मिलिछि। पाणीपाग विभाग पक्षर वज्रपातर आशंका थिबारु समस्तଙ୍କୁ सतर्क रहिबाकु कुहाଯାଇଛି। कटकर मध्य समान स्थिति देखिବାକୁ मिलिछि। उपकूल एवं आभ्यंतरीण ओडिशा रे व्यापक वर्षा रेकर्ड करा जायछि। भुवनेश्वर पुरी पारादीप भली उपकूलवर्ती अंचल सहित उत्तर एवं पश्चिम ओडिशार बरगड़ संबलपुर एवं बालेश्वर आदि जिलागुड़िक मौसुमी वर्षा जारी रही। अनेक स्थान में अल्प समय मध्य 20 ରୁ 50 मिलीलिटर पर्यंत वर्षा होइबार सूचना मिली। आगामी 4 दिन पर सतर्क सूचना जारी कर पाणीपाग विशेषज्ञ आकलन करने अनुसार आगक वर्षार परिमाण आहरी बढ़ीपे। यह समय पवन बेग घंटा प्रति 70 किलोमीटर पर्यंत पहुंची पारे। दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु द्रुत गति आगक बढ़ुची और यह 17टी राज्य में प्रबल वर्षा वज्रपात और झड़ सतर्क जारी करिछि। तेबे चलित मौसुमी ऋतु में जून मासरे स्वाभाविक ठारू 46% कम वर्षा रेकर्ड होइछि, जहाँ चाष कार्य को प्रभावित करिछि। चाषी माने जुलाई मासरे भल वर्षा उपरे भरोसा रखिछि। ओडिशा रे दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु सक्रिय होइछि, जहाँ फल राज्य अनेक स्थान में प्रबल वर्षा लगी रही। बंगोपसागर लघुचाप सृष्टि हेबा कारणरू एही वर्षा हेउछि। भुवनेश्वर एवं कटक समेत राजधानी अनेक अंचल में सकाळु सकाळु तुहा वर्षा देखा मिली। एही वर्षा लोक दीर्घ दिन गुड़गुड़ी और गरमरू आश्वस्ति देउछि, किंतु तलिया अंचल में जलबंदी समस्या सृष्टि होइछि। पाणीपाग विभाग पक्षर आज 7टी जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी कर जोठारे घड़घड़ी सहित प्रबल वर्षार संभावना रही। यह व्यतीत अन्य 23टी जिला को येलो अलर्ट जारी कर बंगोपसागर सृष्टि होता लघुचाप बलय जो प्रचुर परिमाण जलीय बाष्प ओडिशा मध्य प्रवेश करिछि। यार प्रभाव में जुलाई प्रथम सप्ताह जाए वर्षा लगी रहिबो। अनेक स्थान में घड़घड़ी बिजुली एवं यार सहित प्रबल वर्षा एवं ता सहित पवन होबार संभावना रही। 1 ରୁ 4 जुलाई पर्यंत केतक जिले में अति प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। यही समय वर्षार परिमाण सबुठ अधिक रहिबो। 5 जुलाई पर वर्षार प्रकोप सामान्य कमी पारे, किंतु प्रबल वर्षा जारी रहिबो। प्रबल वर्षा समय घर बाहर को न बाहर प्रशासन पक्षर परामर्श दि जाएछि। मत्स्यजीवी मानक समुद्र मध्य को जीवाक बारण करा जाएछि। यह थिला आजिर पाणीपागर किछि गुरुत्वपूर्ण खबर। जदि भिडियोटी भल लगी ताले भिडियोटी लाइक कर देंतु। चैनल को नया दिले चैनल को सब्सक्राइब कर देंतु। गुरुत्वपूर्ण खबर पाइबा रिपोर्ट सत्यम ओडिशा।